आज हम बनाएंगे चिकन हाक्का नूडल्स इन शेज़वान सॉस। पहले मैंने पानी गरम करने के लिए रख दिया है। उसमें 1 चम्मच तेल डालेंगे, थोड़ा नमक डालेंगे। पानी जब बॉईल हो जाएगा इसमें हम नूडल्स डालेंगे। नूडल्स को कुछ देर पकाएंगे। नूडल्स पक गए। मैंने छान के पानी नूडल्स रखी हूँ, उसमें तेल डाल के मिक्स करके रख देंगे। एक पैन में 2 बड़े चम्मच ऑयल लेंगे। ऑयल गर्म हो जाने पे उसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी। इसको अच्छी तरह भून लेंगे। उसके बाद प्याज डालूँगी। प्याज को थोड़ा सा सौते करूँगी। अब इसमें हम पत्ता गोभी, गाजर और शिमला मिर्च डालेंगे। इसे कुछ देर सौते करेंगे। बॉइल्ड चिकन डालूँगी। शेज़वान चटनी 1 चम्मच डालेंगे। मिक्स करेंगे। काली मिर्च पाउडर मिक्स कर लेंगे। नूडल्स डालेंगे। नूडल्स को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सोया सॉस, विनेगर, मिक्स कर लेंगे। नमक डालेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसमें हरे प्याज की पत्तियां डालेंगे और ये हमारा चिकन हाक्का नूडल्स तैयार है। ज़रूर बनाइए। अस्सलाम वालेकुम।